हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। दोस्तों आज पाजी हमारे साथ। पाजी हेलो। हेलो। जैस्पर भी है, देखो। हेलो जैस्पर। ये देखो जी जैस्पर। दोस्तों आज वीडियो है आपकी क्वेरी के बारे में कि अक्सर आप पूछते हो कि भाई हमारा डॉग एग्रेसिव हो गया है, हमारा डॉग जो है मतलब काटता है, बाइट करता है, हम शेल्टर में छोड़ना चाहते हैं, अबंडन करना चाहते हैं, तो ऐसा क्यों। दोस्तों जैस्पर को मैंने जान के आज वीडियो में लिया था क्योंकि ये हमारे भाई हैं मिस्टर बलविंदर। हाउ आर यू। तो इनका भी एग्जांपल मैं वीडियो में लूँगा। ये जैस्पर था बहुत शरीफ बच्चा, लेकिन इन्होंने शैतानियाँ कर करके उसको थोड़ा सा एग्रेसिव कर दिया। तो ये चीज़ मैं आपको बताना चाह रहा था कि बचपन से अगर आप डॉग को जिस हिसाब से पालोगे वो डॉग उस हिसाब से पल जाएगा। अगर आप उससे ज़्यादा छेड़खानी करोगे, उसको थोड़ा सा मतलब ये कह लो उसको थोड़ा अपनी मजाक करोगे, तो डॉग आपसे मजाक नहीं करेगा, वो उल्टा एग्रेसिव हो जाएगा। वो फिर आपको मतलब एक डोमिनेंट मेल के रूप में नहीं मानेगा। क्यों भाजी, सही कह रहा हूँ। बिल्कुल बिल्कुल। अगर आप बच्चे को ऐसे ऐसे एग्रेसिव डॉग्स देखे गए हैं जो अगर सही पालन पोषण हो तो बिल्कुल लड्डू बन जाते हैं। तो दोस्तों कहने वाली बात यह है कि बचपन में अगर डॉग आपके पास है उससे ज़्यादा पंगे मत लीजिए, उसकी पूंछ पे हाथ मत लगाइए, या ये कहिए कि बच्चे छोटे छोटे हों उसका कान खींच रहे हैं, उसके मुंह में हाथ डाल रहे हैं, ऐसा करने से रोकिए उसको। और बहुत ज़्यादा देर तक उसको लाड प्यार मत कीजिए। आप पता चले 1-1 घंटे तक उसको हाथ ही लगाते जा रहे हैं, प्यार करते जा रहे हैं, तो वो उससे क्या होता है, वो आपकी डोमिनेंस खत्म हो जाती है। आप अगर उसको डांटेंगे कभी किसी बात पे कि भाई ऐसे मत कर, वो आपको मजाक में लेगा और उल्टा वो अपने उसके मन में जो आएगा वो करता रहेगा। तो दोस्तों कहने वाली बात यही है कि ऐसा ना करते हुए आप सिंपल बस ये करिए कि भाई डॉग एक आपके घर में है तो उसको मतलब थोड़ी देर के लिए प्यार कीजिए और थोड़ा सा डोमिनेंस भी रखिए, उसको आवाज़ का डर रखिए ताकि उसको मतलब आपको कुछ भी मारने की पीटने की जरूरत ना पड़े। और डॉग्स को तो मारना पीटना भी नहीं चाहिए, उससे वो एग्रेसिव हो जाते हैं। क्यों भाई, हो जाते हैं ना एग्रेसिव। हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल। तो दोस्तों ये छोटा सा तरीका मैंने आपको बताया कि डॉग्स के साथ कैसे पेश आना चाहिए। बचपन से जैसा आप उसको पालोगे वो बड़ा होकर वैसे ही रहेगा। और अगर फिर भी एग्रेसिव डॉग है आपका, वो काटता है, बाइट करता है, उसका भी तरीका है, उसकी मेडिसिन्स हैं जिससे डॉग शांत हो जाता है। आयुर्वेदिक भी है, एलोपैथी में भी है। इस विषय में अगर आप कुछ जानना चाहें आप मेरे को 9136333861 पे व्हाट्सअप कर सकते हैं। ये वीडियो हम यूट्यूब और फेसबुक दोनों पे डालेंगे ताकि अधिक से अधिक आप लोगों की हेल्प हो सके और कोई भी आप में से अपना बच्चा छोड़े ना, कहीं पे छोड़े ना, बस अपने पास रखे, दिल के साथ लगा के रखे। क्योंकि ऐसे कई सारे डॉग्स जो एग्रेसिव थे अब वो शांत हो गए हैं, अपने अपने मालिकों के साथ रह रहे हैं। मेरे दोस्तों के दोस्त मतलब कि उनके पेट्स, ठीक है ना दोस्तों। तो अब वो खुश है, अपने मालिकों के साथ है, उनको अबंडन नहीं किया गया क्योंकि मेडिसिन से उनको शांति हुई है और वो उनकी एग्रेशन ख़त्म हो गया। पहले जो बाइट करते थे, घुर्राते थे, वो सब चीज़ें थोड़ी कम हो गई हैं, मतलब नाम मात्र की हो गई हैं। आयुर्वेद और एलोपैथी दोनों में ऐसी मेडिसिन हैं भाजी कि जिससे डॉग को शांत किया जा सकता है, ठीक है ना भाई। तो आप अपने डॉग को किसी को भी छोड़िएगा मत। शेल्टर्स ऑलरेडी भरे हुए हैं, वो वहाँ पे मर जाएगा, इन्फेक्शन होगा। इसके बजाय आप व्हाट्सअप मैंने नंबर आपको दूंगा, उस पर आप फ़ोन करके पूछ लीजिएगा कि कैसे डील करना है। किसी भी डॉग को अबंडन नहीं करना आपने। इसी भावना के साथ दोस्तों, वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह, जय श्री राम।